भाई ये है 2025 का न्यू मॉडल सैमसंग का बेस्ट डबल डोर फ्रिज लार्ज कैपेसिटी में। 330 लीटर की कैपेसिटी है इसकी, मतलब अगर आपकी बड़ी फैमिली है तो ये परफेक्ट रहेगा। 5-in-1 कन्वर्टेबल फ्रिज है ये, मतलब कभी अगर आपको रिक्वायरमेंट है फ्रिज में ज्यादा सामान रखने की तो इसके फ्रीजर को आप नॉर्मल फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हो। इसके अलावा इसमें वाईफाई भी है, मतलब आप इसको अपने फोन के साथ कनेक्ट करके इसकी कूलिंग टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हो। और अगर गलती से कभी आपके फ्रिज का डोर खुला रह गया तो आपके फोन में अलर्ट मैसेज भी आ जाएगा। एआई मोड भी है इसमें जो अपने आप फ्रिज की कूलिंग को मैनेज करता है, जिससे बिजली का बिल कम आए। इन्वर्टर कंप्रेसर है इसके अंदर, जिस पर 20 साल की वारंटी भी है। फ्लिपकार्ट पर ब्लैक फ्राइडे सेल चल रही है, उसमें ये काफी सस्ते में मिल रहा है। साथ में क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट, नो कॉस्ट ईएमआई और एक्सचेंज ऑफर भी है। बाय नाउ।